हेलो एवरीवन। सो आज मेरा एक पार्सल आने वाला है क्योंकि मैंने नायका से ऑर्डर किया था। मैं बहुत दिनों से वेट कर रही थी ये 3 पार्सल का। फाइनली आ चुका है। मैंने ऑर्डर किया था एक एम कैफीन का सीरम, फेस सीरम, और एक था मेरा वाइप्स और एक था स्क्रबर। मैं 3 साल से एम कैफीन का ये फेस सीरम यूज़ कर रही हूँ, तो मेरा फेस का पूरा पिगमेंटेड पूरा मिट चुका है। अगर आप लोग भी चाहिए तो अभी बहुत अच्छा डील चल रहा है नायका पे एम कैफीन का, तो आप लोग भी खरीद सकते हैं। अगर आप लोग को लिंक चाहिए तो मैं आप लोग मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आप लोगों को लिंक दे दूँगी। ये 3 चीज़ें ही ऑर्डर किया था, तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। अभी के लिए टाटा बाय बाय।